Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel Bake and Bite with Rida. Another week, another video. आज की मेरी रेसिपी है चिकन फ्राइड राइस. So let's begin. सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून ऑफ ऑयल. उसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट. सौते करेंगे until लाइट ब्राउन. फिर हम इसमें ऐड करेंगे 300 ग्राम ऑफ थिन चिकन स्ट्राइप्स. अब हम इसे तब तक सौते करेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता. फिर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ चिकन क्यूब. अब हम इसमें डालेंगे वेजिटेबल्स 1 कप कैरेट्स जूलियन कट, हाफ कप कैप्सिकम जूलियन कट एंड 1 कप आइसबर्ग. मिक्स करेंगे इस सब को. फिर हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून ऑफ शुगर. मिक्स. फिर हम डालेंगे 1 टीस्पून ऑफ ब्लैक पेपर पाउडर, हाफ टी स्पून ऑफ वाइट पेपर. मिक्स करेंगे और याद रहे कि जैसे हमने वेजिटेबल्स डाली थी उसके बाद से लो फ्लेम होगा हमारा. फिर डालेंगे हम 1/4 टीस्पून ऑफ सॉल्ट. मिक्स करेंगे और डालेंगे हम अपने 2 कप्स ऑफ बॉइल्ड चावल. बहुत ही हल्के हाथों से और बहुत ही जेंटली हम इन सब को मिक्स करेंगे. फिर हम डालेंगे 1.5 टेबलस्पून ऑफ सोया सॉस, 1 टेबलस्पून ऑफ विनेगर एंड जेंटली मिक्स. फिर हम डालेंगे इसके ऊपर हरा प्याज. मिक्स करेंगे. एक अलग पैन लेंगे, उसमें ऐड करेंगे 1.5 टेबलस्पून ऑफ ऑयल और उसके ऊपर हम डालेंगे 2 प्रॉपरली विस्क्ड अंडे. उसके बाद जो कच्चा पार्ट है हम उसको लेकर हम साइड्स पे हम स्प्रेड करते जाएंगे. एंड देन वी विल मेक इट अ स्क्रैम्बल्ड एग. 2 मिनट्स के लिए कुक करेंगे एंड इट्स रेडी. अब हम डालेंगे अपने स्क्रैम्बल्ड एग को हम अपने चिकन फ्राइड राइस में, ताकि हम बना दें हम इसे एग फ्राइड राइस. मिक्स करेंगे जेंटली. एंड या दैट इज़ इट फॉर टुडेज़ वीडियो. इतने कोई स्वादिष्ट बने थे ना राइस, जिसकी इंतहा नहीं. आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब. अल्लाह हाफिज़.